गाइज, क्या आपने कभी सोचा है कि आखिर वुड पेकर का दिमाग निकल के बाहर क्यों नहीं आ जाता है? क्योंकि ये 1 सेकंड में 20 बार चोंच मार के पेड़ में छेद कर देता है। और जितनी तेजी से ये चोंच मारता है, अगर उतनी तेजी से किसी इंसान का सर पटका जाए तो उसके दिमाग के साथ साथ उसके सर के भी चीथड़े उड़ जाएंगे। पर ये इतना भयंकर फोर्स लगाने के बावजूद भी जिंदा कैसे रह लेता है? तो देखिए, ये परिंदा इतना भयंकर फोर्स इस वजह से झेल लेता है क्योंकि इनके दिमाग और सर की हड्डी के बीच में फॉर्म जैसा एक मटेरियल होता है, जो कि एक तकिए जैसा काम करता है। ये मटेरियल वुडपेकर की सारी एनर्जी को सोख कर उनके दिमाग के चीथड़े बिखरने से बचा लेता है और इसी वजह से इनका दिमाग सलामत रहता है।